हेलो मित्रों, હું છું અંકુર સવાણી અને आज हम बात करने वाले हैं बोट स्टोन ग्रेनेट ब्लूटूथ स्पीकर के बारे में। इसके बारे में पूरी मैं डिटेल दूंगा। उससे पहले मेरे चैनल, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए बात करते हैं बोट स्टोन ग्रेनेट के बारे में। चलिए तो आप देखते हैं बोट स्टोन ग्रेनेट स्पीकर। ये इसका बॉक्स है। बॉक्स की क्वालिटी बहुत बढ़िया है। यहाँ पे आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। फ्रंट बुक। चलिए इसको खोलते हैं हम। ये बोट स्टोन ग्रेनेट स्पीकर देख रहे हो आप, पूरा लुक। उसके साथ आपको मिल जाता है एक चार्जिंग केबल और एक ऑक्स केबल। दो केबल यहाँ मिलेंगे। दूसरी है यहाँ पे एक वारंटी कार्ड मिल जाएगा, 1 ईयर वारंटी कार्ड पे। इसमें पूरी डिटेल है स्पीकर के बारे में। और एक यहाँ कैटलॉग मिल जाएगा बोट का, उसके अलग अलग एसेसरीज के बारे में। तो इस बॉक्स के अंदर इतनी आइटम आएगी। आइए चलिए बात करते हैं बोट स्टोन ग्रेनेट स्पीकर के बारे में। तो हम बोट स्टोन ग्रेनेट की बात करें तो ये पहले बता दूं कि वाटर प्रूफ है, IPX6 है ये। और इसका लुक बात करें तो लुक आप देख सकते हो कितना बढ़िया है। इसकी बैटरी लाइफ की बात करें तो इसकी बैटरी लाइफ है, आप अगर 2 घंटे उसको चार्ज करते हो तो पूरे दिन वो 6 से 7 घंटे तक चलेगा। कंपनी 7 घंटे कहते कि हम 6 घंटे से ज़्यादा ये चलता है। इसका मैंने यूज़ किया है तो ये 6 घंटे से ज़्यादा चल सकता है। इसको लुक इस यहाँ पे आप देख सकते हो, ब्रांडिंग है। ये पकड़ने की मिल जाती है। यहाँ पे आप देखते हो पावर ऑन का बटन है, वॉइस कम ज़्यादा करने के लिए, सॉन्ग या कुछ भी चेंज करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। बटन भी बहुत बढ़िया लुक दिया गया हुआ है। यहाँ पे आपको सारे बटन मिल चुके हैं और यहाँ पे लिखा हुआ है सारा, देख सकते हो, पढ़ भी सकते हो। पूरी डिटेल यहाँ लिखी हुई है। ये 1200 mAh बैटरी है इसमें। आइए इसको खोलते हैं। 5 वोल्ट के स्पीकर है। यहाँ से खुल रहा है इस तरह से, देखो। यहाँ पे SD कार्ड की जगह दी गई हुई है। ऑक्स केबल से आप इसको गाने सुनने हो तो ऑक्स केबल से भी आप कनेक्ट कर सकते हो। यह चार्जिंग के लिए दिया गया हुआ है ऑप्शन। ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन दिए गए हुए। अगर आप मेमोरी कार्ड लगाना चाहते हो तो मेमोरी कार्ड, SD कार्ड लगा के भी गाने सुन सकते हो। अपने ब्लूटूथ से भी एक स्पीकर कनेक्ट होता है तो आप ब्लूटूथ से भी कनेक्ट करके गाने सुन सकते हो। आइए चलिए तो करते हैं हम इसको कनेक्ट, कैसे कनेक्ट करना है इसको। तो हमें अपने मोबाइल में ब्लूटूथ ऑन कर देना है। यहाँ पे आ जाएगा ब्लूटूथ ऑन करते ही बोट स्टोन ग्रेनेट का ऑप्शन, उस पर क्लिक करेंगे और इसको कर देते ऑन। Power on. यहाँ You've ऑन plugged होते into ही यहाँ पे आपको Nirvana. लाइट Your device is ready to pair.
इसका मतलब ये चालू हो गया है। अब इसको हम कोई भी गाना बजा दें। You're now connected to Boatstone Grenade. Maximum volume. फुल वॉइस कर दिया हमने इसका। तो आपने देखा इसका साउंड कितना बढ़िया है। बास बास बहुत ही बढ़िया है, इसका बास भी बहुत ही बढ़िया है। इसका स्पीकर, इसकी प्राइस की बात कर ले तो अब हमें, तो इसकी प्राइस की बात करते हैं। इसकी प्राइस है 1400 से ज़्यादा है, 1400 से 1500 के आसपास है। अगर इसकी प्राइस अगर आपको सेल में ख़रीदोगे तो ये स्पीकर आपको 1000 के आसपास पड़ेगा। लेकिन आम दिनों में आप इस स्पीकर को आप खरीदने जाओगे तो ये 1400 से 1500 के आसपास ये पड़ेगा। फ्लिपकार्ट और अमेज़न में दोनों में एक ही प्राइस है। मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक डाली हुई है अमेज़न की। अगर आपको परचेस करना हो अमेज़न से तो इस नीचे की लिंक से जाके परचेस कर सकते इस स्पीकर को। अगर इस स्पीकर की कनेक्टिविटी की बात करूँ तो आप इस स्पीकर को ब्लूटूथ से भी कनेक्ट कर सकते हो, ऑक्स केबल से भी कनेक्ट कर सकते हो। अगर आप एसडी कार्ड है, एसडी कार्ड को इसमें लगा कर भी गाने सुन सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हो इसमें अच्छे से अच्छे। बोस्टोन ग्रेनेड जो एक वाटर प्रूफ है, IPX6 है, तो उसको बारिश में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। पर जितना हो सके उतना ज़्यादा इसको पानी में मत रखेगा, क्योंकि थोड़े दिनों में बाद में भी इसको पानी में ज़्यादा रखने के बाद इसको प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि ये IPX6 है। IP7 8 होती है तो उसमें ज़्यादा इतना प्रॉब्लम नहीं आ सकता है, लेकिन ये IP6 है तो इंश्योर कीजिए कि जितना हो सके उतना ज़्यादा पानी में ना रहे। तो गाइस, बोस्टोन ग्रेनेड स्पीकर के बारे में बस इतनी ही माहिती थी मेरे पास। अगर आप ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हो मेरी चैनल पे तो मेरी चैनल को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो आपको मिलती रहे। धन्यवाद।